जय हिंद दोस्तों। आज आपको इस वीडियो में सेकेंड वीडियो टाइपिंग से रिलेटेड बताने वाला हूँ। लाइव डेमो करके आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो आप अगर मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि रोज़ आने वाली वीडियो आपको टाइम पे मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं, किस तरह से डेमो करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे टाइपिंग स्टार्ट हो चुका है। 1 मिनट का टाइपिंग है। यहाँ पे टाइपिंग में करके आपको लाइव दिखा रहा हूँ इस वीडियो में किस तरह से टाइपिंग करते हैं। अपने फिंगर को एडजस्ट कर लेना है कीबोर्ड पे। एडजस्ट करने के बाद आपको अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पे ताकना है, उस पर आपको देखना है, ना कि अपने कीबोर्ड पे ताकेंगे। अपने स्क्रीन पे देखते रहना है और अपने जो भी फिंगर को कीबोर्ड पे आप एडजस्ट किए हैं उसको आपको प्रेस करते रहना है। तो आप लाइव देख रहे हैं किस तरह से मैं टाइपिंग करके आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ आपको। तो आप भी प्रत्येक दिन टाइपिंग करके अपना टाइपिंग स्पीड, एक्यूरेसी, ग्रॉस स्पीड इत्यादि चीज़ बढ़ा सकते हैं। जैसा कि अभी आप देखे हैं टाइपिंग किस तरह से अपना एक्सपीरियंस करते हैं, तो मैं अभी आपको लाइव डेमो करके बताया था इस वीडियो में। मेरा जो वहाँ पे रिमार्क्स में था वो एक्सीलेंट शो कर रहा था। आप अगर फर्स्ट टाइम टाइपिंग करेंगे तो हो सके आपको वहाँ पे फेयर शो करेगा। सबसे पहले पुअर शो करेगा, उसके बाद फेयर आएगा, गुड आएगा, वेरी गुड आएगा, फिर एक्सीलेंट शो करेगा। तो आपको स्टेप बाय स्टेप वहाँ पे परफॉर्मेंस आपको इंक्रीज होते रहेगा। रिमार्क्स से मेरा एक्सीलेंट शो कर रहा था, नेट स्पीड 59 शो कर रहा था और एक्यूरेसी 96 शो कर रहा था, ग्रॉस स्पीड 61 WPM शो कर रहा था। तो वहाँ पे आप अपना परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। मेरा जो फर्स्ट वीडियो था उसका लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो क्लास में आपको डाल दूंगा, वहाँ से आप मेरा फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं। थैंक यू।